अस्सलाम वालेकुम। देसी एंड स्पाइसी फूड में खुशामदीद। आज हम बना रहे हैं बहुत ही डिलीशियस सी रेस्टोरेंट स्टाइल में बीफ बिरयानी। तो आपने जाना कहीं नहीं है, वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को एंड तक लाजमी देखना है क्योंकि बहुत सारी ऐसी टिप्स बताने वाली हूँ जिससे आपकी बिरयानी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बनेगी और बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने पैन में ऑयल को गर्म किया है और 2 से 3 बड़ी साइज़ की प्याज हमने इसमें लेके गोल्डन करनी है। प्याज अगर आपकी बहुत ज़्यादा देर टाइम ले तो आप उसके अंदर 1 से 2 चुटकी नमक शामिल कर सकते हैं। उससे प्याज आपकी बहुत ही ज़बरदस्त क्रिस्पी बनेगी और बहुत ही झटपट में फ्राई हो जाएगी। प्याज को गोल्डन करने के बाद हमने प्याज को बाहर निकाल लेना है। अब उसी ऑयल में हमने गोश्त शामिल करना है। गोश्त हमारा 1 किलो के करीब है। इसमें थोड़ी सी 1-2 मैंने हड्डियाँ भी शामिल की हैं, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। गोश्त का हम ऑयल में डालकर 2 से 3 मिनट के लिए हल्का गोल्डन करेंगे ताकि गोश्त की हमारी स्मेल ख़त्म हो जाए। ये देखिए, अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करके अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारी हर आने वाली वीडियोस आसानी से देखने को मिलती रहे। ये देखिए, गोश्त हमारा 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से ऑयल में फ्राई हो चुका है। अब हम इसके अंदर साबुत गरम मसाला ऐड करेंगे। 1 दालचीनी, 2 से 3 काली मिर्च, 2 से 3 लौंग, 1 चमचा सफ़ेद ज़ीरा और 1 तेज़पात का पत्ता हमने इसमें शामिल किया है। और गोश्त को हम साबुत गरम मसाले के साथ अच्छे तरीके से 2 से 3 मिनट के लिए फ्राई करेंगे क्योंकि साबुत गरम मसाले के साथ गोश्त को फ्राई करने से बहुत ज़बरदस्त स्मेल आती है गोश्त की। ये देखिए, ये बिरयानी की बहुत ज़बरदस्त टिप्स है जो मैं आपको देने लगी हूँ। आपने इसको मिस नहीं करना है और ज़रूर ट्राई करना है क्योंकि इससे गोश्त में बहुत ज़बरदस्त फ्लेवर आ जाएगा। गोश्त हमारा 2 से 3 मिनट के लिए भुन चुका है। अब हम इसमें अदरक लहसुन के पेस्ट 3 से 4 खाने के चमचे शामिल करेंगे और अच्छी तरीके से इसको भूनेंगे। गोश्त को हम अदरक लहसुन के साथ और गर्म मसालों के साथ भून रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त खुशबू आ रही है। आप बिरयानी इस स्टाइल में बनाएंगे तो आपको यकीनन से आपके पड़ोसी आपसे ज़रूर आके पूछेंगे कि आपने बिरयानी बाज़ार से मंगाई है, और खाने वाले लाजमी उनको यकीन नहीं आएगा कि ये आपने जो बिरयानी बनाई है या अपने घर में बनाई है या बाज़ार से मंगाई है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त इसका गोश्त का कलर आ चुका है। अब हम इसमें सिर्फ 2 मसाले ऐड करेंगे। 1 चमचा सुरख मिर्च और 1 चमचा हम इसमें नमक शामिल करके 1-2 मिनट के लिए अच्छे से मिक्स करेंगे इसको। और मसाले हमने अभी इसमें ऐड नहीं किए, सिर्फ साबुत गरम मसाला और लाल मिर्च और नमक ऐड किया है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त, सिर्फ 2 से 3 मसालों में ही इसका कितना ज़बरदस्त कलर आ रहा है और खुशबू भी ज़बरदस्त आ रही है। आप जब बनाएंगे तो आपको खुद अंदाज़ा होगा। अब गोश्त में हम पानी शामिल करेंगे। पानी आप अपने गोश्त के हिसाब से कि आपका गोश्त कितना टाइम लेता है गलने में, आप उस हिसाब से शामिल कर सकते हैं। गोश्त को मैं 20 से 25 मिनट के लिए गलने के लिए रख दूँगी। ये देखिए 20 से 25 मिनट के बाद मेरा गोश्त गल चुका है और इसमें थोड़ा सा शोरबा शामिल है। देखिए ज़बरदस्त सा इसका खुशबू इसकी आ रही है। गोश्त हमारा गल चुका है। अब हम इसके अंदर थोड़ी जो हमने प्याज ब्राउन करके रखी थी वो प्याज हम इसके अंदर शामिल करेंगे। उसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि प्याज हमारी अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब हम इसके अंदर हरी मिर्चें शामिल करेंगे। 6 से 7 अदद हमने इसमें सब्ज़ मिर्चें शामिल करनी है और इसको चमचे को हमने हिलाते रहें ताकि मसाला हमारा ना जले। अब हम इसके अंदर थोड़ा सा हरा धनिया और पुदीना शामिल करेंगे। देखिए, अब हम इसके अंदर टमाटर 3 से 4 टमाटर मैंने लेके इनको ब्लेंड कर लिए थे। ये देखिए जी, टमाटर शामिल करेंगे। टमाटरों को आपने साबुत काट के शामिल नहीं करना। हमेशा टमाटरों को बिरयानी जब भी बनाएं टमाटर का पेस्ट शामिल करें। इससे टमाटर का मसाला बहुत ही जूसी और बहुत ज़बरदस्त बनता है। और ये टिप्स आपको रेस्टोरेंट वाले नहीं बताते, लेकिन ये बिरयानी की टिप्स बहुत ज़बरदस्त होती है और इससे बिरयानी का फ्लेवर बहुत ज़बरदस्त आता है। ये देखिए
टमाटरों का पेस्ट शामिल करने के बाद उसको 2 से 3 मिनट के लिए भुना है हमने। अब हम अलग दही लेंगे, 1 प्याली दही लेके हम उसके अंदर बिरयानी का मसाला 2 से 3 खाने के चमचे शामिल करेंगे। ये देखिए जी, और इसको अच्छे से हम दही के साथ फेंट लेंगे। ये वो टिप है जिससे बिरयानी में जान आ जाएगी और ये बिरयानी का टेस्ट बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में बनेगा। ये देखिए, ये टिप्स आपने मिस नहीं करनी है और इसको ज़रूर ट्राई करना है कि दही को सबसे लास्ट में हमने बिरयानी के मसाले के साथ मिक्स करके इसमें शामिल करना है और ज़्यादा देर इसको पकाना नहीं। बहुत सारे लोग मसाला डाल के बिरयानी का शुरू में ही इसको पकाते हैं, तो उससे बिरयानी का वो टेस्ट नहीं आता। सबसे लास्ट में आप दही के साथ इसको शामिल करें और 2 से 3 मिनट के लिए बस आप इसको पकाएं। ज़्यादा देर इसको नहीं पकाना और बहुत ज़्यादा ड्राई हमने इसको नहीं रखना है। इसमें हमने थोड़ा सा इसको शोरबा बाकी रहने देना है ताकि जब हम दम लगाएं तो चावलों के साथ हम इसको बहुत अच्छे से ये पक सके। ये देखिए जी, थोड़ा शोरबा हमने इसमें शामिल रहने देना है, बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करना। ऑयल हमारा आ चुका है, मसाला हमारा रेडी है। चावल जो हमने पहले से भिगोए हुए थे, चावल हमारे 1 किलो के करीब हैं, हम उसमें नमक शामिल करेंगे और साबुत गरम मसाला शामिल करेंगे और इसको हम बॉयल होने तक पकाएंगे। चावल हमारे बॉयल हो चुके हैं, ये देखें। चावलों में 2 से 3 कनी रह जाएगी तो हम चावलों को निथाड़ लेंगे और इसको हम तह लगाएंगे। ये ज़बरदस्त से हमारे चावल बॉयल हो चुके हैं, ये देखें, और इसमें थोड़ी सी कनी बाकी थी। अब हम इसमें कौरमे को ऐड करेंगे जो हमने बनाया है। ये देखिए जी, इसमें शोरबा भी थोड़ा सा हमारा था जिससे चावलों में बहुत ज़बरदस्त फ्लेवर आता है और बहुत ज़्यादा ड्राईनेस नहीं होती, चावल थोड़े जूसी जूसी से बनते हैं। चावल को हमने एक तह नीचे लगा के बीच में कौरमा डाल के और ऊपर हमने दोबारा चावलों को शामिल कर दिया है। अब फूड कलर हम पानी में ऐड करके इसमें शामिल कर रहे हैं। ये देखिए, ज़बरदस्त सा हमारा कलर आ गया है। ये देखिए, थोड़ी तली हुई प्याज शामिल करेंगे, हरा धनिया और पुदीना जो थोड़ा हमारे पास बचा था वो हम इसमें शामिल करेंगे। उसके बाद हम इसको 7 से 8 मिनट के लिए पहले तेज़ आंच पे फिर हल्की आंच पे दम देंगे। ये देखिए जी, ज़बरदस्त ही हमारी बिरयानी रेडी हो चुकी है। इतना ज़बरदस्त इसका कलर आ रहा है और खुशबू तो इतनी ज़बरदस्त है कि आप जब बनाएंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि आपके पूरे घर में बिरयानी की खुशबू आएगी, बहुत ज़बरदस्त सी। ये देखिए जी, माशाल्लाह से हमारी बिरयानी रेडी हो चुकी है। इतना खूबसूरत इसका कलर आ रहा है और आप इंशाल्लाह ये बिरयानी ज़रूर ट्राई करें और मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये बिरयानी की रेसिपी कैसी लगी। अब हम बिरयानी को डिश आउट करेंगे। अपनी दावत में ये बिरयानी ज़रूर बनाएं और मुझे कमेंट्स में बताएं कि आपको बिरयानी की रेसिपी कैसी लगी। तो